फ्रेंड्स, इंडियन रेलवे के कुछ ऐसे वीडियो जिसके बारे में आप सभी लोग जानते हैं और नहीं होंगे। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में दिखाता हूँ मैं इंडियन रेलवे के कुछ ऐसे वीडियो हैं जिसको देखकर आप सभी को पता चल जाएगा दोस्तों कि ये ही इंडियन रेलवे का जनरल कंपार्टमेंट है। देख पा रहे हैं दोस्तों, इसमें आदमी, इस बॉगी में आदमी भेड़, बकरी और जानवर की तरह जाते हुए भी आपस में कैसे कुत्ते की तरह लड़ रहे हैं, आप लोग इस वीडियो में देखिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल बना तो चैनल को सब्सक्राइब कर जाइएगा।